होते रहेंगे। वी आर गोइंग टू स्टार्ट विद अ ब्रीफ इंट्रोडक्शन ऑफ व्हाट वी हैव डिस्कस्ड इन द प्रीवियस लेक्चर। वी हैव डिस्कस्ड द क्रॉस प्रोडक्ट ऑफ द टू वेक्टर्स। फॉर एग्जांपल, ए एंड बी आर टू वेक्टर्स हैविंग मैग्नीट्यूड, दिस मच ऑफ मैग्नीट्यूड फॉर ए एंड दिस मच ऑफ मैग्नीट्यूड ऑफ बी, एंड द डायरेक्शन ऑफ बी इज दिस एंड ए इज दिस। Then the cross product of these two vectors, A cross B, is given by, I have told you, like we are moving from A to B. We have placed the fingers in A direction and we are moving, bending towards B. Then the direction of thumb will give you the direction of A cross B. So the direction is nothing but the perpendicular of These two vectors. अब ये दो वेक्टर जो हैं ये एक प्लेन में होंगे, तो ये प्लेन के, तो ये जो प्लेन है इस प्लेन के परपेंडिकुलर मेरा ए क्रॉस बी वाला वेक्टर होगा, ठीक है। तो हम ये बोलते भी हैं कि द क्रॉस प्रोडक्ट ऑफ ए क्रॉस बी इज ए ए क्रॉस बी, अगर मैं स्मॉल में ले रहा हूं दोनों वेक्टर जो कि मैंने यहां स्मॉल में ले रखे हैं, देन दिस विल बी व्हाट, दिस विल बी ए बी साइन थीटा। Theta is the angle between A and B, right? And A n cap. A n cap is the unit vector perpendicular to the both of the vectors A and B. So this will be A into B into sine theta. Now this A and B is nothing but the magnitude. So the magnitude is calculated like this, है ना? So A mod B sine theta. That will be the magnitude of the vector. And the unit vector perpendicular to the plane, that will be the perpendicular to both of these vectors, that will be the direction of the cross product, right? अब इसको स्क्रू रूल से भी समझ सकते हैं हम। अगर हम देखें तो स्क्रू रूल को हम राइट हैंड स्क्रू रूल से समझ सकते हैं। दिस इज बेसिकली द राइट हैंड स्क्रू रूल। वेन वी टाइट अ स्क्रू, देन वी आर मूविंग इन द क्लॉक वाइज डायरेक्शन, लाइक वी हैव शोन इन दिस पर्टिकुलर थिंग, राइट? If using a screwdriver, you put a screw, then you will move in the clockwise direction, है ना? Suppose this is the plane, the screen is plane, then you are moving towards clockwise direction, right? So the clockwise direction, that means अगर एक screw कुछ ऐसा है ना, और यहाँ पे आप screwdriver से, आप क्या कहते हैं, ये screw है, screwdriver से आप anti-clockwise direction में move कर रहे हो, that means you are moving into the plane. You are moving into the plane. That is why we can say that the direction, if you cross product A vector and B, that means you are moving from a vector A to B. This is the direction of movement, clockwise or anti-clockwise, right? So, अगर आप clockwise move करोगे, automatically दोनों vector इस plane में हैं. Clockwise move करोगे, आप अंदर की तरफ जाओगे. मतलब vector should be pointing inward, inward the plane. अंदर की तरफ plane के अंदर जा रहा है. मतलब पेंच अंदर जा रहा है. Basically, ठीक है? और जब आप anti-clockwise में जाओगे, तो automatically the screw will come out from the wall. That means it is away from the screen. It is away from the wall. तो screw बाहर निकलेगा अगर आप anti-clockwise जाओगे. मतलब vector को आप you can use like in fingers. अगर आपने finger इस direction में रखी है, सारी and ये vector A है ना? और दूसरा vector B है. इस डायरेक्शन में, तो आप अपने फिंगर को इस डायरेक्शन में बैंड करोगे, दैट मींस यू आर मूविंग इन एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन। सो व्हेन यू मूव द इन द एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन, द डायरेक्शन ऑफ थंब विल गिव यू द वेक्टर डायरेक्शन ए क्रॉस बी। तो उसके केस में क्या मिल जाएगा आपको, सिंपल ए क्रॉस बी विल बी द वेक्टर परपेंडिकुलर अवे फ्रॉम द सरफेस टुवर्ड्स यू। और अगर आप क्लॉकवाइज जाते हो तो क्लॉकवाइज में इट विल बी इनसाइड द सरफेस, मतलब आप अंदर की तरफ जा रहे हो, इट विल बी अवे फ्रॉम द सरफेस Against you, right? तो आपको आपके opposite side में, आपके चेहरे की opposite side में, दीवार में या plane में वो आपको पेंच या vector अंदर जाता हुआ दिखेगा, ठीक है? And this formula we have already discussed, क्योंकि आपने ये question solve भी कर लिया है ना? I J K instead of I J K you should write A X cap, A Y cap, A Z cap. So this will be A X, this will be A Y, and this will be A Z, right? तो ये आपने तीनों वेक्टर ले लिए, ए क्रॉस ए एक्स ए वाई ए जेड। अब आपको सिंपल क्या करना है, आपको मैट्रिक्स मल्टीप्लाई करनी है टू गेट द आंसर। तो जो आपने मैंने जो मैंने क्वेश्चन दिया था, आप उसको
अब इस तरीके से सॉल्व ऑलरेडी कर चुके हो, ठीक है। एक एक दो स्टूडेंट्स के कैलकुलेशन मिस्टेक थी, आंसर 78 AY की जगह 70 AY आ रहा था कुछ स्टूडेंट्स का, लेकिन बाकी सब सही था। तो प्रोसेस ठीक है, कैलकुलेशन मिस्टेक्स तो है, जो अगर आप अटेंटिवली उस क्वेश्चन को करोगे तो आप सही कर सकते हो, ठीक है। नाउ वी आर मूविंग टुवर्ड्स द रेक्टेंगुलर कोऑर्डिनेट सिस्टम। देखो वेक्टर में हमने तीन चीजें देख ली, एक वेक्टर का सिंपल, अगर मैं किसी भी स्केलर से मल्टीप्लाई करूंगा तो ऑटोमेटिकली वो सारे कोऑर्डिनेट में मल्टीप्लाई हो जाएगी। मतलब अगर a इंटू कैपिटल a वेक्टर है तो ऑटोमेटिकली वो a ax, a ay और a az हो जाएगा, है ना। लेकिन अगर मैं डॉट प्रोडक्ट करता हूं तो वो एक वेक्टर स्केलर आएगा, और अगर वो क्रॉस प्रोडक्ट करता हूं तो वो एक वेक्टर आएगा। तो ये हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। अब क्रॉस प्रोडक्ट को हम जिस तरीके से करते हैं उसको बोलते हैं मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन मेथड, तो वो हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है, ठीक। नाउ मूविंग टुवर्ड्स द नेक्स्ट टॉपिक ऑफ द सिलेबस, दैट इज रेक्टेंगुलर कोऑर्डिनेट सिस्टम, ठीक है। अब अभी हमने कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम या जितने भी बात करी, जो मैंने अभी इससे पहले वाले वीडियो में आपको बताया था, लेक्चर में बताया था, उसमें क्या करा था, उसमें हमने बोला था कि वो हमने जनरली दो डायरेक्शन में वेक्टर माना था, ठीक है। मतलब द वेक्टर इज इन द एक्स डायरेक्शन एज वेल एज इन द वाई डायरेक्शन ओनली। बट व्हेन वी टॉक अबाउट एनी जनरल वेक्टर, दैट मींस इफ वी टॉक अबाउट एनी पर्टिकुलर वेक्टर फील्ड, so we can say that the vector field will lie या is lying in three different coordinate systems. So on the basis of the vector fields we can classify the rectangular coordinate system, कि किस coordinate system में एक vector को या एक quantity को या एक point को basically हम represent कर सकते हैं, ठीक है। तो उसके हम ये जो बात करते हैं कोऑर्डिनेट सिस्टम्स की, ये कोऑर्डिनेट सिस्टम्स की बात है केवल उन कोऑर्डिनेट सिस्टम्स की जो कोऑर्डिनेट सिस्टम हमारे होते हैं म्यूचुअली ऑर्थोगोनल कोऑर्डिनेट सिस्टम, ठीक है। तो म्यूचुअल ऑर्थोगोनल और कोऑर्डिनेट सिस्टम। म्यूचुअल ऑर्थोगोनल का क्या मतलब है कि अगर सपोज मेरे पास दो वेक्टर हैं, एक और दो, तो दोनों आपस में परपेंडिकुलर हैं, दे आर हैविंग 90 डिग्री बिटवीन दीज टू, एंगल बिटवीन दीज टू, राइट। अब अगर मेरे पास तीन वेक्टर्स हैं, फॉर एग्जांपल तीन डायरेक्शंस हैं, है ना, एक्स वाई एंड जेड, तो ऑटोमेटिकली वो ऐसे होंगी कि वो आपस में परपेंडिकुलर होंगे। दिस एक्स एंड जेड इज ऑलरेडी परपेंडिकुलर, एक्स एंड वाई ऑल्सो एंड वाई एंड जेड ऑल्सो, ठीक है। सपोज दिस इज एक्स, दिस इज वाई, दिस इज जेड, सो दे ऑल हैव परपेंडिकुलर टू ईच अदर। अब इसको समझने का बहुत आसान सा तरीका है, और उसको समझ सकते हैं हम अपने एक कमरे में, ठीक है। हम जिस कमरे में बैठे हैं उसमें आप कोई भी एक कोना पकड़ लो, ठीक है। सपोज ये एक कमरे का स्ट्रक्चर है, मैं हल्का सा, है ना, ये पूरा कमरा है आपका, ठीक है, जहां आप बैठे हो, रूम, ठीक। दिस रूम हैज फोर वॉल्स, वन फ्लोर एंड वन रूफ, राइट। सो दिस इज द रूफ, ये टॉप जो है ये रूफ है, ये जो है ये आपका क्या है, ये है आपका ग्राउंड, राइट, जो भी आपका फ्लोर है, और ये इधर वाली वॉल, ये वाली वॉल, ये वाली वॉल और ये वाली वॉल, ये चार आपकी वॉल्स हैं, ठीक। तो टोटल चार वॉल्स और एक रूफ और एक फ्लोर, ये टोटल छह आपके साइड्स होंगी एक रूम की। अब मैं क्या कह रहा हूं, मैं आपको एक कॉर्नर की बात कर रहा हूं, एक कॉर्नर जो कि आपका सबसे ग्राउंड फ्लोर पे, कोई भी एक कॉर्नर आप मान सकते हो, ठीक है। ऐसा कोना मानना जिससे आप इधर की तरफ, राइट साइड की तरफ देखो, ये वाला मत मानना क्योंकि इसमें आपको लेफ्ट साइड में जाना पड़ेगा, ठीक है। तो कोई ऐसा कोना मानो जो आपके बिल्कुल फ्रंट वाली साइड में हो, ठीक है, आपके मुंह की तरफ और ग्राउंड में, ठीक है, ये कोना है, ठीक है। तो इस कोने पे आप इसको मान लो ओरिजिन। नाउ ये जो डायरेक्शन है आपके सामने वाली दीवार का बेस, ठीक है, दिस विल बी दी वाई एक्सिस। नाउ अगर आप ऊपर की तरफ जाते हो, फ्लोर की तरफ चढ़ते हो, ठीक है, रूफ की तरफ, तो वो क्या है, वो आपका है जेड एक्सिस, दिस इज जेड एक्सिस, ठीक है। यू विल नेवर गेट कंफ्यूज विद दिस इफ यू स्टडी वंस, ठीक है, आप कभी कंफ्यूज नहीं होगे अगर आपने ये चीज समझ ली, ठीक है। एंड फ्रॉम द ओरिजिन टुवर्ड्स यू, ये आपका क्या है, ये आपकी है एक्स एक्सिस, ये तीन एक्सिस है, ठीक है, एक्स
ये वाली उस कॉर्नर से आपकी तरफ, इस कॉर्नर से आपके राइट साइड की तरफ और उस कॉर्नर से आपके छत की तरफ, ऊपर की तरफ, ठीक है. दिस इज एक्स वाई एंड जेड एक्सिस. ठीक. अब आप ध्यान से देखो, ये तीनों आप अपने कमरे से चेक कर सकते हो जहां आप बैठे हो, है ना. ये दोनों के बीच में, दोनों वॉल के बीच में आपका एंगल कितना है, 90 डिग्री. इस साइड वॉल और इस ग्राउंड के बीच में एंगल कितना है, 90 डिग्री. ठीक है. साइड वाली वॉल और फ्रंट वाली वॉल के बीच में एंगल कितना है, 90 डिग्री. दैट मींस दे ऑल आर म्यूचुअल ऑर्थोगोनल कोऑर्डिनेट सिस्टम, अ पार्ट ऑफ म्यूचुअल ऑर्थोगोनल कोऑर्डिनेट सिस्टम. और चूंकि मैंने तीनों ही वेक्टर्स, तीनों ही जो एक्सिस हैं, ये एक्स वाई और जेड, ये क्या लिए हैं, ये लीनियर लिए हैं. ठीक है. लीनियर मतलब लाइन के फॉर्म में लिए हैं, स्ट्रेट लाइन के फॉर्म में लिए हैं. तो ये हो जाता है रेक्टेंगुलर कोऑर्डिनेट सिस्टम. सो दिस एक्स वाई जेड कोऑर्डिनेट सिस्टम इज बेसिकली द रेक्टेंगुलर कोऑर्डिनेट सिस्टम. जल्दी से बताओ मुझे, ये क्लियर हुआ क्या? आप लोग अपने रूम में जहां आप बैठे हो, क्या इस पॉइंट को, इस ओरिजिन को देख पा रहे हो? यस सर. ये आपको जेड एक्सिस दिख रही है? जेड एक्सिस दिख रही है? यस सर. नहीं, आपको अपने रूम में दिख रही है? यहाँ तो मुझे दिख रही है. आप अपने रूम में देख पा रहे हो ना सब लोग? यस सर. तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड थ्योरी की यही सबसे बड़ी स्पेशलिटी है कि यहाँ पर हम विजुअलाइज करते हैं इमेजिनरी चीजों को. क्योंकि वेक्टर, अगर मैं किसी भी एक पर्टिकुलर पॉइंट में, फॉर एग्जांपल ओरिजिन से आपके सिर पर एक कोई पॉइंट अज्यूम कर लो, है ना, और वहां तक आपको वेक्टर आपको अज्यूम करना है, क्या आप उस वेक्टर को विजुअलाइज कर सकते हो? ओरिजिन से एक पर्टिकुलर पॉइंट, ये वाला, सपोज ये पॉइंट है ना, ये वाला वेक्टर आपको विजुअलाइज करना है, कर सकते हो? इमेजिन करना है आपको कि ओरिजिन से एक लाइन ऐसी आ रही है जो सीधे मेरे सिर तक आ रही है, मेरे सिर पर एक कोई पॉइंट, इमेजिनरी पॉइंट है, कंसीडर कर लो, ठीक है, वहां तक आ रही है, वो एक वेक्टर है. ठीक है. अब वो वेक्टर आपको दिख नहीं रहा, लेकिन आपको देखना है कि हाँ ये वेक्टर है. ठीक है. तो यहां पर आपको अपनी इमेजिनेशन लगानी है, और रेक्टेंगुलर कोऑर्डिनेट सिस्टम में इमेजिनेशन करना बहुत आसान है क्योंकि आप इसको विजुअलाइज कर सकते हो. क्योंकि जिस भी रूम में आप बैठे हो या जिस भी रूम में आप बैठोगे, चाहे वो क्लास रूम हो, चाहे वो आपके घर का रूम हो, चाहे कोई भी हो, ठीक है, या चाहे आपका जहां एग्जाम हो रहा हो वहां पे हो, ठीक है, आप सिंपल उस रूम के किसी एक पर्टिकुलर पॉइंट को जो कि लेफ्ट मोस्ट है ग्राउंड में, उसको ऑरिजिन मान सकते हो. और किसी भी पर्टिकुलर पॉइंट पे, सपोज आपका, आपके रूम में एक फैन लगा हुआ है ना, उस फैन का एक टॉप, फैन का जो राउंड वाला पोर्शन है, मोटर वाला पोर्शन, वहां पर आपने एक पॉइंट मान लिया और ओरिजिन से उस पॉइंट को मिलाया, तो वो एक वेक्टर हो जाएगा, दिखेगा आपको. ठीक है. आप किसी भी वॉल पे एक इमेजिनरी पॉइंट ले लो. फॉर एग्जांपल आपके वॉल पे एक कैलेंडर टंग रहा है और उस कैलेंडर पे ईयर लिख रहा है 2020, तो आपने उस 2 को या उस 0 को एक पॉइंट मान लिया और ओरिजिन से उस पॉइंट को मिला दिया. यू कैन हैव एन नंबर ऑफ इमेजिनेशन अगर आप उसको विजुअलाइज कर सकते हो, अगर आपने किसी ओरिजिन से एक पर्टिकुलर पॉइंट को मिलाना है. ठीक है. अब ये वेक्टर है बेसिकली, ये सारे के सारे क्या है, वेक्टर्स है. किसी एक पर्टिकुलर पॉइंट को अगर आप देखो तो ये वेक्टर, या आप आराम से इसको देख सकते हो कि ये वेक्टर है क्या है. ठीक है. हम चलते हैं आगे. ये एक्स वाई जेड एक्सिस, ये मैंने आपको बता दी. ठीक है. अगर मैं केवल रूम की बात करता हूं, जिस रूम में हम बैठे हैं, तो ये मेरा फर्स्ट क्वाड्रेंट है. फर्स्ट क्वाड्रेंट क्यों है? क्योंकि इसमें वाई भी पॉजिटिव है, एक्स भी पॉजिटिव है और जेड भी पॉजिटिव है. लेकिन जरूरी नहीं है कि आप एक ऐसे प्लेन में हो जहां पर एक्स वाई जेड तीनों ही पॉजिटिव हो. अब आप इस वाले पॉइंट में देख सकते हो, इस फिगर में देख सकते हो, इस वाले फिगर में यहां पर वाई पॉजिटिव है, इधर एक्स पॉजिटिव है, इधर जेड पॉजिटिव है. तो ये जो पॉइंट आया ना, वो इस पोर्शन में आया, देखो यहां से लेकर के यहां तक. अब आप ध्यान से देखो, चलो एक सेकेंड में इसको डिलीट करता हूँ, थोड़ा समझने में आसानी होगी. ठीक है. अब आप जरा इसको देखो, ये देखो, ये मेरी x एक्सिस है, ये y थी और ये z थी. ठीक. अब आप मुझे देखो, मुझे 3, 4, 5 पे जाना है. 3 दैट मींस x एक्सिस पे 3 चलूंगा. ये 0 है, ये वाला पॉइंट क्या है, ये वाला पॉइंट 0 है. ठीक है. 1 ये होगा, 2 ये होगा और 3 ये होगा. यानी इस लाइन पर कहीं पर 3, 4, 5 वाला पॉइंट आएगा. ठीक है, इस वाली लाइन पे. अब मुझे 4 चलना है. 4 कहां चलना है? 4 चलना है वाई में. दिस इज वाई, ये मेरा एक्स था, ये मेरा वाई था और ये मेरा जेड होगा 5. ठीक है. तो मुझे वाई चलना है. वाई कितना है? 4 है. 4 चलना है वाई डायरेक्शन में. वाई है इधर राइट साइड में, तो वाई के लिए 4.
ये एक y के लिए जीरो क्या होगा, y जीरो यहां होगा, y1, y2, y3 और y4, यानी आप इस लाइन पर कहीं पर y इक्वल टू फोर होगा, ठीक है, इस लाइन पर y x इक्वल टू थ्री था, इस लाइन पर y इक्वल टू फोर होगा। अब आपको z चलना है, अभी आप यहां पर हो, इस प्लेन में हो, इस प्लेन में z की वैल्यू कितनी है, जीरो है, आप ऊपर चले ही नहीं, z की वैल्यू जीरो है। अब आपको z इक्वल टू फाइव चलना है, ठीक है, तो देखो यहां पर जीरो था, यहां वन, यहां टू, यहां थ्री, यहां फोर और यहां फाइव। अगर आप इस पॉइंट को यहां से चलते हो तो दिस इज वन, दिस इज टू, दिस इज थ्री, दिस इज फोर एंड दिस इज फाइव, तो आप यहां पहुंच जाओगे, दिस विल बी द पॉइंट वेयर यू कैन लोकेट द 3, 4, 5 कोऑर्डिनेट। तो ये मेरा क्या हो गया, ये एक पॉइंट हो गया। अब सपोज मैं आपसे बोलूं कि x इक्वल टू माइनस थ्री है, x इक्वल टू माइनस थ्री कहां होगा, पीछे की तरफ होगा, x ये है ना, ये वाली x एक्सिस है, तो x इक्वल टू माइनस थ्री मतलब माइनस वन, माइनस टू, माइनस थ्री। y इक्वल टू माइनस टू है फॉर एग्जाम्पल, तो माइनस वन, माइनस टू यहां पे आएंगे, ठीक है, और z इक्वल टू फाइव है, तो z इक्वल टू फाइव मतलब z इक्वल टू वन, z इक्वल टू वन, टू, थ्री, फोर और फाइव। सपोज मैं यहां पहुंच गया, तो ये कोऑर्डिनेट क्या होगा, x इक्वल टू माइनस टू, y इक्वल टू माइनस थ्री और z इक्वल टू माइनस, सॉरी प्लस फाइव, तो मैं इस कोऑर्डिनेट में आऊंगा, ठीक है। ऐसे ही अगर मैं z की वैल्यू नीचे करूंगा, फॉर एग्जाम्पल मैं थ्री फोर फाइव की जगह क्या बोलूं, थ्री फोर माइनस फाइव बोलूं, तो मैं क्या करूंगा, देखो x इक्वल टू वन, टू और थ्री, y इक्वल टू फोर, सॉरी x इक्वल टू वन, टू, थ्री, y इक्वल टू फोर, वन, टू, थ्री, फोर, ठीक है, और z इक्वल टू माइनस फाइव, तो मैं नीचे की तरफ जाऊंगा, इधर की तरफ जाऊंगा, ठीक है, सो दिस विल बी माइनस वन, माइनस टू, माइनस थ्री, माइनस फोर और माइनस फाइव, मैं यहां पहुंच गया, दिस विल बी x इक्वल टू थ्री, y इक्वल टू फोर, z इक्वल टू माइनस फाइव। तो यहां पर मैं केवल z नेगेटिव चल रहा हूं इसलिए, ठीक है। नेक्स्ट फिगर में अगर आप ध्यान से देखो तो ये जो आपका रूम था ये एक वॉल्यूम मैंने बना दिया, ठीक है, इस वॉल्यूम को मैंने बना दिया, ये मेरा x, ये मेरा y और ये मेरा z, इतना z चल रहा हूं, इतना y चल रहा हूं, इतना x चल रहा हूं, और अगर मैं इन सारी लाइंस को मिला दूंगा तो ये क्या बन जाएगा, एक वॉल्यूम बन जाएगा, ठीक है। वो वॉल्यूम आपको अपने रूम से देख लेना है, तो आप जिस रूम में बैठे हो उस रूम में, उस रूम की लेंथ कितनी है, मतलब आपके फ्रंट वॉल की लेंथ कितनी है, ठीक है, आपके फ्लोर की हाइट कितनी है, वो हो गया z, आपके रूम की लेंथ कितनी हो गई, फ्रंट वॉल की लेंथ, वो हो गई y, और आपके लेफ्ट वाली साइड वाली जो वॉल है उसकी जो लेंथ है बेस से, वो क्या हो गया, वो हो गया आपका x। तो ये एक वॉल्यूम बन जाएगा और उस वॉल्यूम को आप अपने इस रूम की तरह देख सकते हो, ठीक है। कुछ और इमेज देख लेते हैं, ये कुछ और पॉइंट्स हैं, देखो ये वाला पॉइंट कौन सा होगा, जल्दी से मुझे बताओ फटाफट से, सी, सी पॉइंट के कोऑर्डिनेट क्या होंगे, देखो ये है वन, ये है टू, ये है थ्री, ये है फोर, ये है फाइव। ध्यान से देखो मैं इस वाली वॉल पे हूं, मतलब यहां पर फाइव है ना, यहां पर फाइव है, इस पूरी वॉल पर क्या है, इस पूरी वॉल पर फाइव है, ठीक, तो ये पूरा फाइव हो गया, तो इसका मतलब इसके कोऑर्डिनेट में वाई कितना होगा, वाई होगा फाइव, ये फाइव होगा, कंफर्म है ये, ठीक है। अब मुझे एक्स बताओ, क्या एक्स मैं आगे चल रहा हूं, नहीं चल रहा, मैं पीछे चल रहा हूं ना, एक्स कितना चल रहा हूं, वन, टू, थ्री, फोर, फोर चल रहा हूं मैं एक्स, माइनस फोर चल रहा हूं मैं एक्स, तो यहां पर कितना हो गया, माइनस फोर हो गया, पीछे वाली वॉल पे माइनस फोर हो गया, ठीक है। और अब जेड बताओ मुझे, जेड में नीचे जा रहा हूं कितना, वन, टू, थ्री, फोर, फाइव, सिक्स, माइनस सिक्स, सो दिस विल बी माइनस फोर कॉमा फाइव कॉमा माइनस सिक्स, ठीक है, ये मेरे कोऑर्डिनेट हो गए, माइनस फोर कॉमा फाइव कॉमा माइनस सिक्स। अगर मैं आपसे कहूं कि ये वाला कोऑर्डिनेट कौन सा होगा, ये वाला, जरा मुझे बताओ, यहां पर एक्स कितना है, बच्चों आवाज आ रही है आप लोगों को मेरी, सर थ्री, माइनस थ्री, माइनस थ्री नहीं, माइनस फोर, माइनस फोर है ना, यहाँ ये वन, ये टू, ये थ्री और ये फोर, इस वाली वॉल पे बेस वाला पॉइंट पीछे नीचे, ये है माइनस फोर, यानी एक्स कितना है, माइनस फोर। वाई कितना है, इस वाले लाइन पे क्या हम वाई चल रहे हैं, वाई नहीं चल रहे है ना, वाई कितना है, जीरो। जेड, क्या हम जेड चल रहे हैं,
और ऑब्वियसली चल रहे हैं, कितना चल रहे हैं माइनस सिक्स, सो दिस विल बी माइनस फोर कॉमा जीरो कॉमा माइनस सिक्स, क्लियर हो गया। अब अगर मैं वेक्टर को देखूं तो मैं सीधे सीधे देख सकता हूं, देखो ये मेरा ओरिजिन था, अगर मैं केवल एक्स डायरेक्शन में चल रहा हूं तो ये हो गया ए एक्स मैग्नीट्यूड और ए एक्स कैप या आई कैप, ठीक है। जेड डायरेक्शन चल रहा हूं तो ए जेड मैग्नीट्यूड, ये मेरा मैग्नीट्यूड हो गया और ये मेरा ए जेड कैप हो गया, के कैप हो गया। और अगर मैं वाई डायरेक्शन में चल रहा हूं तो ये वाला वेक्टर क्या हुआ, ये वाला वेक्टर हुआ ए वाई इसका मैग्नीट्यूड और ए वाई कैप इसका वेक्टर, ठीक है। अब अगर मैं इन तीनों वेक्टर को जोड़ दूं तो मुझे ये वाला वेक्टर मिल जाएगा, दैट विल बी व्हाट, ए एक्स कैप प्लस ए वाई कैप ए जेड जेड कैप, ए एक्स आई कैप ए वाई जे कैप ए जेड के कैप, ठीक है। हम ये ऑलरेडी कर चुके हैं, है ना, मैंने आपको इस वाले इमेज में दिखाया था कि हम वेक्टर को कैसे ऐड कर रहे थे, दिखाऊंगा एक बार ये, ठीक है। मैंने दो वेक्टर को ऐड करा, देखो है ना, F1 को और F2 को ऐड करा तो मैं कहां पहुंच गया, F1 प्लस F2 पे आ गया। इसी तरह से अगर मैं कई सारे वेक्टर को ऐड करूंगा तो वो कुछ इस टाइप का होगा, ठीक है ना। तो मैं उस तरीके से इसको समझ सकता हूँ बेसिकली, कि मैं तीन वेक्टर को ऐड कर रहा हूँ। अगर आप ध्यान से देखो, अगर आपसे कहा जाता कि आप केवल ऐड करो दो वेक्टर को, ए एक्स कैप प्लस ए वाई कैप, ठीक है, आपको इसको और इसको, ये दो वेक्टर ऐड करने हैं, ठीक है, ठीक है। अब आपको ये दो वेक्टर ऐड करने हैं, लेट मी अगेन कम टू दिस सो दैट इट विल बिकम इजी, राइट। कलर चेंज कर लेते हैं इसका, ठीक है। अब देखो आप ध्यान से, मुझे ये वाला वेक्टर और ये वाला वेक्टर ऐड करना है, ये दोनों वेक्टर ऐड करने हैं, ठीक है। तो अगर मैं देखूं ये दोनों हैं इस वाले प्लेन में, ये है नीचे वाले प्लेन में, फ्लोर पे है ये दोनों वेक्टर, ये इस प्लेन में है, ठीक है, इस प्लेन में है। तो मैं पैरेललोग्राम वाले मेथड से या फिर वेक्टर एडिशन वाले मेथड से इसको सॉल्व कर सकता हूँ। मैंने एक वेक्टर लिया ए और एक वेक्टर लिया बी, मैंने इस बी को ए के ऊपर रखा और फिर उन दोनों को जोड़ दिया, है ना। तो ये क्या आया, ये आया ए प्लस बी, अगर ये था ए और ये था बी तो ये क्या आ गया, दिस विल बी ए प्लस बी, ठीक है। ऐसे ही मुझे यहां करना है ना, ये था ए एक्स, ये वाला वेक्टर था ए वाई, मुझे इन दोनों को ऐड करना था। मैं क्या करूंगा, मैं इस वाले वेक्टर को, इस वाले वेक्टर को, ए वाई वाले वेक्टर को यहां रख दूंगा ए एक्स के ऊपर, ये यहां तक आ जाएगा, है ना। और फिर मैं इस ओरिजिन या बेस पॉइंट को, ए वेक्टर के बेस पॉइंट को इस वाले वेक्टर से मिला दूंगा, ये क्या आ जाएगा मेरा, दिस विल बी ए एक्स प्लस ए वाई। तो ये वाला वेक्टर क्या होगा मेरा, ए एक्स प्लस ए वाई होगा। आप इसको एज्यूम कर सकते हो, आपके जिस कमरे में आप बैठे हो उसके सामने वाली वॉल पे ग्राउंड नीचे की तरफ ये वाला पॉइंट आपका ओरिजिन था, ठीक है। आपके पीछे वाली वॉल पे आपके राइट साइड की तरफ जो भी बेसमेंट है ना, उस वाले पॉइंट को आप ये वाला पॉइंट एज्यूम कर सकते हो। तो आपने उस ओरिजिन को इससे मिला दिया, है ना। तो आपने उस फ्लोर का जो, आप ये फ्लोर है, ये पूरा फ्लोर, ये जो फर्श है, इस फर्श के आपने डायगनल निकाल लिया, ये डायगनल ही तो है, है ना। ये डायगनल क्या है, ये डायगनल है ए एक्स प्लस ए वाई, ठीक। अब आप मुझे बताओ, इसमें मुझे ए जेड और जोड़ना है, है ना। अब मुझे इसमें ए जेड कैप और जोड़ना है, तो अब मुझे कैसे जोड़ूंगा मैं, ठीक है। अब मैं इसको जोड़ने के लिए क्या करूंगा, ए एक्स प्लस ए वाई तो मैंने निकाल रखा ये वाला वेक्टर, है ना। अब इसके अंदर ए जेड और जोड़ दूं, ए जेड मतलब इस वेक्टर रिजल्टेंट वेक्टर के, इस रिजल्टेंट वेक्टर के, है ना, बेस पे आप ए जेड रख दो, है ना। ए जेड कहाँ है, ए जेड है ये वाला वेक्टर, ये वाला वेक्टर ए जेड है आपका, ये वाला वेक्टर, ठीक है। तो आपने क्या करा, आपने ये वेक्टर यहाँ पर रख दिया, बस खत्म कहानी। तो अगर आप इसको देखोगे तो ये आपका वेक्टर आ जाएगा ए जेड फाइनल। लास्ट वाले वेक्टर की टिप को अगर आप पहले वाले वेक्टर के बेस से मिला दोगे तो दिस विल बी द रिजल्टेंट वेक्टर, तो आपका ये रिजल्टेंट वेक्टर हो जाएगा। और ये रिजल्टेंट वेक्टर कितना होगा, ए एक्स प्लस ए वाई प्लस ए जेड, जो कि मैंने यहाँ पर दिखा रखा है, ए एक्स कैप प्लस ए वाई कैप ए जेड कैप। तो ये मेरा टोटल रिजल्टेंट वेक्टर हो जाएगा। जल्दी से बताओ ये क्लियर हुआ क्या, सर एक बार फिर बता दीजिए, दोबारा बता दे रहा हूँ, मैं कोई दिक्कत नहीं है।
मैं इसको इरेज कर लेता हूँ पहले, ठीक है। देखो मुझे क्या करना है, मुझे सबसे पहले ए ए एक्स क्या, ठीक है, प्लस ए वाई कैप को ऐड करना है, ठीक है। ए एक्स कैप यानी ये वाला वेक्टर, और ए वाई कैप यानी ये वाला वेक्टर। आपको उन दोनों वेक्टर को एडिशन करना मैंने बता रखा है। कैसे करते हैं, एक वेक्टर ये आ गया, एक वेक्टर ये है, चाहे तो आप पैरेललोग्राम मेथड से कर लो, है ना, ये डॉट डॉट करके, या फिर आप क्या कर सकते हो, आप इस वेक्टर को दूसरे वेक्टर के साथ उसके टिप पे रख दो, है ना। तो ये जो दूसरे वाले की टिप आएगी पहले वाले के बेस से मिला दो, ये आपका रिजल्टेंट वेक्टर हो जाएगा, है ना। तो चाहे तो आप इस वेक्टर ए एक्स के ऊपर ये वाला वेक्टर रख दो, ये वाला वेक्टर रख दो ए वाई, और फिर आप इसको इससे मिला दो, इसके टिप को नए वाले वेक्टर के टिप को पुराने वाले के बेस से मिला दो, तो ये क्या मिल गया आपको, ए ए एक्स प्लस ए वाई, है ना। तो ये वाला वेक्टर, आप ये रिजल्टेंट वेक्टर आपको मिल गया, ठीक। अब आपको क्या करना है, अब आपको ए जेड और ऐड कर देना है इसके अंदर, ए जेड कैप। तो अब आप क्या करोगे, अब आप इस रिजल्टेंट वेक्टर के टिप पे, ठीक है, टिप मतलब उसका टॉप, ठीक है, उस वेक्टर का टॉप, ये वाला, यहां पर आपने ए जेड वेक्टर, ए जेड कितना, ए जेड ये है, ए जेड कैप ये है ना, तो ए जेड कैप आपने यहां पर रख दिया और आप यहां पहुंच गए, ठीक है, आप इस वाले पॉइंट पर पहुंच गए, इस वाले पॉइंट पर ये जो आपका वेक्टर है ये कितना था, ए जेड क्या, ठीक। और आपने इसके टिप को, इसके टिप को स्टार्टिंग वाले पॉइंट के बेस से मिला दिया, तो आप कहां पहुंच गए, आप यहां आ गए, दैट विल बी द रिजल्टेंट वेक्टर, दैट विल बी व्हाट, दैट इज ए एक्स कैप प्लस ए वाई कैप प्लस ए जेड कैप। यहां पर मैंने के लिख रखा है ना, ये जे है, यहां पर आई है, ठीक, लेकिन एक्चुअल में क्या आई है, ये ए एक्स डायरेक्शन का, ए एक्स कैप, ए वाई कैप और ए जेड कैप है, ये तीनों डायरेक्शन की यूनिट वेक्टर है, ये मैं आपको बता चुका हूँ पिछले लेक्चर में, ठीक है। अब क्लियर हो गया, सब लोगों को फटाफट से बताओ, ठीक है। तो अब हम चलते हैं, इनके कौन कौन से लाइंस हो सकती है, कौन कौन सी प्लेन हो सकती है और कौन कौन से वॉल्यूम हो सकते हैं। अब आप सबसे आसान चीज देखो, आपको अपने रूम में क्या ये वाला पॉइंट दिख रहा है, ओरिजिन, इसको क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं ओरिजिन, ठीक है, ओरिजिन बोलते हैं, ठीक। क्या आपको ये वाला दिख रहा है, ये प्लेन जहां आप बैठे हो, फ्लोर, प्लेन है ना, इस पूरे प्लेन पर आप कहीं भी चले जाओगे, यानी आप अपने फर्श पे कहीं मूव करोगे, उस पॉइंट पर जेड की वैल्यू कितनी है, जेड की वैल्यू है जीरो, इसका मतलब इसको बोलते हैं जेड इक्वल टू जीरो प्लेन, ठीक है, सही है। अब आप अपने सामने वाली बॉल को देखो, यानी इसको देखो, इसको आप अपने सामने वाली बॉल पर देखते हो, तो क्या आप इसमें एक्स मूव कर रहे हो, यहाँ पर x, आप इधर तो आ नहीं रहे, x तो यही है, x तो जीरो है, है ना, इसको क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं x इक्वल टू जीरो प्लेन, x इक्वल टू जीरो प्लेन, क्यों, क्योंकि इस पूरी वॉल पर आपकी फ्रंट वाली जितनी भी जो भी वॉल है उस पूरी वॉल पर x की वैल्यू कितनी है, जीरो, और x की वैल्यू जीरो है, इसका मतलब इसको बोलते हैं वाई जेड प्लेन, ये वाई जेड प्लेन, ठीक है, क्लियर है। ये मेरा z इक्वल टू जीरो प्लेन था, जो कांस्टेंट है उसमें वो चीज मूव नहीं हो रही है, इसका मतलब इसको बोलेंगे x y प्लेन, x और y दोनों चीजें मूव हो रही है, z मूव नहीं हो रहा, ठीक है, इस वाली वॉल पे, इस वाली वॉल पर x मूव नहीं हो रहा, y और z मूव हो रहा है, इसका मतलब इसको बोलेंगे y z प्लेन, क्योंकि इसमें y और z दोनों मूव हो रहे हैं, ठीक है। और आप अपनी लेफ्ट वाली बॉल को देखो, ये वाली बॉल को देखो, इसमें आप y मूव नहीं कर रहे, है ना, ये हो गया y इक्वल टू जीरो, और जब y इक्वल टू जीरो है तो ये क्या बोलेंगे, एक्स जेड, ये क्लियर हो गया, ठीक। अब आप मुझे बताओ, अगर मैं ये एक्स वाई जेड कोऑर्डिनेट सिस्टम था, ठीक है, ठीक, अब जरा मुझे बताओ, ये था मेरा y, ये था x और ये था z, ठीक है, अगर मैं केवल इस डायरेक्शन में मूव करता हूं, केवल इस डायरेक्शन में, है ना, इसका मतलब मैं केवल y मूव कर रहा हूं ना,
इसका मतलब ये हो गई मेरी एक लाइन। अगर मैं केवल एक कोऑर्डिनेट मूव कराऊंगा तो मैं लाइन बनाता हूं, क्लियर है? अगर मैं केवल एक कोऑर्डिनेट मूव कराऊंगा आई एम क्रिएटिंग ए लाइन, ठीक है? अगर मैं एक साथ दो कोऑर्डिनेट में मूव करूंगा, एक साथ दो कोऑर्डिनेट में, एक्स में भी मूव कर रहा हूं, वाई में भी मूव कर रहा हूं, आई एम क्रिएटिंग ए सरफेस, आई एम क्रिएटिंग ए सरफेस, ठीक है? और अगर मैं एक्स वाई जेड तीनों मूव कर रहा हूं, आई एम क्रिएटिंग अ वॉल्यूम, आई एम क्रिएटिंग अ वॉल्यूम, राइट? तो ये चीजें आपको पता होनी चाहिए कि मैं अगर एक चीज मूव कर रहा हूं तो मैं लाइन बना रहा हूं, अगर मैं दो चीजें मूव कर रहा हूं मैं सरफेस बना रहा हूं या प्लेन बना रहा हूं, अगर मैं तीन चीजें मूव कर रहा हूं, तीन क्वाड्रेंट मूव कर रहा हूं, आई एम क्रिएटिंग अ प्लेन, सॉरी आई एम क्रिएटिंग अ वॉल्यूम, राइट? तो ये वॉल्यूम या प्लेन या सरफेस एरिया या लाइन, सरफेस या लाइन, ये आपको एक या दो या तीन क्वाड्रेंट से पता लग सकती है कि मैं क्या चीज मूव कर रहा हूं, ठीक है? अब आप मुझे बताओ, फॉर एग्जाम्पल आपसे कहा जाए वाई इक्वल टू टू प्लेन कौन सा होगा, आप मुझे बताओ y इक्वल टू टू प्लेन कौन सा होगा? आप जिधर बैठे हो, आपके फ्रंट वॉल, आपकी लेफ्ट वॉल, आपकी राइट वॉल, आपका बैक वॉल, या आपका फ्लोर, या आपका ग्राउंड, ठीक है? ये कौन सा प्लेन हो सकता है y इक्वल टू टू? सर ये तो एक लाइन बनेगी ना, y इक्वल टू टू लाइन क्यों बनेगी सर? एक ही तो क्या होता है ये एक प्लेन होता है, ऐसी y इक्वल टू टू होगा तो क्या होगा, तो भी एक प्लेन होगा ना, y इक्वल टू टू यानी आपके आपकी राइट साइड वाली बॉल, ठीक है ना? y इक्वल टू टू मतलब आपके राइट साइड वाली बॉल, क्यों? आप अज्यूम कर सकते हो कि उस पूरी वॉल पर y की वैल्यू कितनी है, 2 है, उस पूरी सरफेस पर, उस पूरी वॉल पर y इज नॉट गोइंग टू चेंज, y चेंज नहीं हो रहा, ठीक है? तो जब y चेंज नहीं हो रहा आप क्या बोल सकते हो, आप बोल सकते हो कि y इक्वल टू टू प्लेन है, फॉर एग्जाम्पल, ठीक है? अब आप मुझे बताओ z इक्वल टू फाइव प्लेन, उस पूरे सरफेस पे, उस पूरी छत पे आपका जेड चेंज नहीं हो रहा, क्या चेंज हो रहा है, एक्स और वाई दोनों चेंज हो रहा है, लेकिन जेड चेंज नहीं हो रहा। सिमिलरली अगर आप देखो एक्स इक्वल टू थ्री प्लेन कौन सा वाला होगा, एक्स इक्वल टू थ्री फ्रंट वॉल ना, एक्स इक्वल टू थ्री होगी बैक वॉल, बैक वॉल है ना, फ्रंट पे तो एक्स इक्वल टू जीरो है, फ्रंट पे तो एक्स इक्वल टू जीरो था ना, अभी बताया था, हाँ सर, ये जो फ्रंट है ये एक्स इक्वल टू जीरो ही था, ये वाला, यस सर, ये वाला एक्स इक्वल टू जीरो ही था, है ना, ये वाला प्लेन एक्स इक्वल टू जीरो है, तो एक्स इक्वल टू थ्री क्या होगा, यहाँ पे होगा एक्स इक्वल टू थ्री, यहाँ पे होगा, है ना? ये यानी अगर आप देखो ध्यान से, ये आपको ये दिख रहा है वॉल्यूम दिख रहा है, ये मैं पहले बाकी सारा हटा देता हूँ, ये दिख रहा है आपको ना, ये वाला, अब आपको केवल इस पे कॉन्सेंट्रेट करना है, इस वाली इमेज पे अगर मैं बोलूं कि ये एक वॉल्यूम है जिसका सेंटर ओरिजिन या ओरिजिन जीरो है पी, ठीक है? अब मैं पी पॉइंट से डीएक्स मूव कराया या नहीं धराया, ये मेरी डीएक्स है, ये वाली लाइन, ये वाली लाइन, ये वाली लाइन और ये वाली लाइन, देखो ये चारों कोऑर्डिनेट में केवल एक्स मूव कर रहा हूं, वाई और जेड मूव नहीं कर रहा, इस चारों लाइन पे, इन चारों लाइन पे आपका एक्स मूव हो रहा है, मतलब इसकी वैल्यू कितनी है, डीएक्स, डीएक्स से वो दिखा रखा है, ठीक है? अब आप देखो, मैंने डीएक्स मूव करा एक्स में, वाई में मूव करा डीवाई, मैं कलर चेंज कर ले रहा हूं ताकि आपको समझने में थोड़ी सी आसानी हो जाए, ठीक? मैं वाई मूव कर रहा हूं, वाई यानी ये, वाई यानी ये, वाई यानी ये और वाई यानी ये जो येलो वाला लाइन है ना, ये वाई है, इन चारों पॉइंट्स पर मैं वाई मूव कर रहा हूँ, दिख रहा है आपको? यस सर, ये डी वाई, ये डी वाई हो गई, ये चारों लेंथ कितनी हो गई, डी वाई हो गई, ठीक है ना? मतलब आप ये मान लो कि मेरे रूम का फ्रंट वॉल का बेस कितना है, डी वाई,
तो फ्रंट वॉल का टॉप कितना है, वो भी dy है, उसकी लेंथ कितनी है dy। मेरी बैक साइड में जो वॉल है उसका बेस कितना है dy, और उसका टॉप वाली वैल्यू की लेंथ कितनी है, वो भी dy, ठीक है ना। तो ये चार dy हो गई, ये येलो वाली, ये और ये हो गई dy। अब मैं फिर कलर चेंज करके आपको दिखाता हूं कि आपका dz कितना होगा। ये मेरा dz है, दिस इज dz, तो एक ये dz हो गया, एक ये dz हो गया, एक ये वाला dz हो गया, और एक ये वाला dz हो गया। ये चार हो गए मेरे dz के, मतलब मेरे रूम की हाइट कितनी है dz, dz, ठीक है। अब मैं अगर आप इस पूरे उसको देखो तो मैं कहां पहुंच गया, मैं यहां पहुंच गया। अगर मैंने x में dx का इंक्रीमेंट करा, y में dy का करा, और z में dz का इंक्रीमेंट करा, तो मैं कहां पहुंच गया, मैं q पॉइंट पे पहुंच गया, है ना, पहुंचा नहीं, जल्दी से बताओ। अगर मैं यहां पे था, p पॉइंट पे था, मैंने p में x dx का इंक्रीमेंट करा, यहां आ गया, फिर मैंने dy का इंक्रीमेंट करा, तो यहां आ गया, तो फिर dz का इंक्रीमेंट करा, मैं यहां आ गया, तो यहां पहुंच गया ना, मैं q पे पहुंच गया ना। Yes, sir. That means, अगर मुझसे कोई कहे कि P के कोऑर्डिनेट थे 0, 0, 0, ओरिजिन था ये, तो मेरे Q के कोऑर्डिनेट क्या होंगे, Q के कोऑर्डिनेट होंगे X में dx चल रहा हूं मैं, dx, dy, dz, Y में dy चल रहा हूं मैं, और Z में dz चल रहा हूं मैं, तो इसके कोऑर्डिनेट कितने होंगे, dx, dy, dz, ये क्लियर है। Yes, अगर मैं आपसे कहूं P के कोऑर्डिनेट कितने हैं, P के कोऑर्डिनेट हैं x, y, z, तो मुझे बताओ Q के कोऑर्डिनेट कितने होंगे, Q के कोऑर्डिनेट होंगे x प्लस dx, है ना, क्योंकि अगर ये वाली वैल्यू x थी तो मैं x में dx का इंक्रीमेंट दे रहा हूं, y में dy का दे रहा हूं, z में dz का। सर आपने dz लिखा, हां dz को लिखा है, ये x है बेटा, x है, x है। अब ये लिखने में दिक्कत है थोड़ी सी, तो आप रेज्यूम करो, मैं बोल रहा हूँ तो आप समझते रहो, सुनते रहो, ठीक है। x प्लस dx, y प्लस dy, है ना, और z प्लस dz। मैं z ऐसे बनाता हूँ हमेशा, ठीक है, छोटा वाला z, बड़ा वाला z ऐसे बनाऊंगा, तो कंफ्यूज नहीं होगा आप, ठीक। तो ये मेरा यहाँ पहुंच जाऊंगा, अगर मैं p की वैल्यू ये मानू तो q में ये वाला हो जाएगा, ठीक है। अब मैं इन सबको एक बार फिर डिलीट कर दे रहा हूं। अब आप मुझे बताओ, आपको क्या ये दिख रहा है, दिख रहा है ना, दिख रहा है। अब आप ध्यान से देखो, आप इसकी ये वाली सरफेस देखो, ये वाली, ये वाली सरफेस मतलब आपके पीछे वाली वॉल, आपके पीछे वाली वॉल यानी ये, है ना, आप यहाँ हो, आप ये वाला पी पॉइंट पे देख रहे हो, तो ये पी से आगे है ना, मतलब आपके बैक साइड में है, आपके बैक साइड में, मतलब ये वाला वॉल है, पीछे वाली वॉल। इस पीछे वाली वॉल में क्या क्या चेंज हो रहा है, मुझे बताओ। वाई चेंज हो रहा है, वाई और जेड, और जेड चेंज हो रहा है, ऑब्वियसली दिख रहा है ना। इसका मतलब इसका सरफेस एरिया कितना हो गया, इसका सरफेस एरिया होता है एक्स इंटू वाई, मतलब एक्स इंटू वाई, लेंथ इंटू लेंथ इंटू ब्रेथ, तो हाँ लेंथ लेंथ इंटू ब्रेथ, तो ये कितना हो जाएगा, इस वाली सरफेस का एरिया कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका डी वाई इंटू डी जेड, ठीक है, ये हो गया सरफेस एरिया। सिमिलरली आपको ये वाली सरफेस देखनी है, यानी आपकी राइट साइड वाली वॉल, इस राइट साइड वाली वॉल में आपका वाई चेंज नहीं हो रहा, क्या चेंज हो रहा है, एक्स, एक्स और डी जेड और जेड, है ना। इसका मतलब आपका सरफेस एरिया कितना हो गया, सरफेस एरिया हो गया डी एक्स इंटू डी जेड। आपको देखना है टॉप फ्लोर, छत, इसमें देखो क्या चेंज हो रहा है, इसमें चेंज हो रहा है आपका x और y, z चेंज नहीं हो रहा, z कांस्टेंट है, तो इसका सरफेस एरिया कितना हो गया, सरफेस एरिया हो गया आपका dx dy, ठीक है, dx into dy। अब आपको वॉल्यूम बताना है मुझे, इस पूरे वॉल्यूम का, जो भी आपने p पॉइंट से q पॉइंट पे आया, तो इसका वॉल्यूम क्या होगा, वॉल्यूम में क्या होता है, लेंथ इनटू ब्रेथ इनटू हाइट, है ना, तो वॉल्यूम कितना होगा, dx dy, dx वॉल्यूम विल बी dx into dy into dz, क्लियर हो गया, यस सर, ये मेरा हो गया वॉल्यूम। अब आपको ये तो हो गई, मैंने मैग्नीट्यूड की बात करी है केवल, अभी तक मैंने केवल स्केलर क्वांटिटी की बात करी है। अब मेरी लाइन और प्लेन
यानी सरफेस एरिया है ना, लाइन और सरफेस एरिया ये होते हैं एक वेक्टर, ठीक है, ये होते हैं वेक्टर, ठीक। तो जब मैं लाइन की बात करता हूं तो मैं, चूंकि ये डी है, डी मतलब डिफरेंशियल, तो मैं डिफरेंशियल लाइन वेक्टर की बात करता हूं, यानी डी एल वेक्टर। डी एल वेक्टर को हम लिख सकते हैं डी एक्स ए एक्स कैप प्लस डी वाई ए वाई प्लस डी जेड। क्यों? क्योंकि जरूरी नहीं है कि मैं इस लाइन में केवल एक ही कोऑर्डिनेट में जाऊं, मैं एक्स में भी चल सकता हूं, मैं वाई में भी चल सकता हूं, मैं जेड में भी चल सकता हूं। इमेजिन करवा कि आपके सिर पे एक पॉइंट रखा है, सपोज आपने एक सिर पे एक सेब रख लिया, ठीक है, उसको पॉइंट मान लो आप, ठीक, और आप अपने इस वाले पॉइंट से, जो आपका ये पी पॉइंट ओरिजिन माना था रूम में, इस वाले पॉइंट से आपने उस एप्पल को ज्वाइन करा, ठीक है, अब उसके अंदर, यानी मैं एक पॉइंट अज्यूम कर सकता हूं कि ये पॉइंट लगभग यहां अज्यूम कर सकता हूं मैं, यहां पे फॉर एग्जांपल ये पॉइंट यहां पे आप यहां बैठे हो गई, ठीक है, ये वाला पॉइंट आपने इस वाले ओरिजिन से इस को मिला दिया, क्या ये लाइन नहीं है? यस सर, लाइन है ना। हाँ यार, जल्दी बताओ। हाँ सर, यस सर। लेकिन क्या इसमें एक्सचेंज हो रहा है, केवल वाई चेंज हो रहा है, केवल जेड चेंज हो रहा है, इसमें तीनों चेंज हो रहे हैं ना? तीनों चेंज हो रहे हैं, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ, ये एक डिफरेंशियल लाइन होगी। इस डिफरेंशियल लाइन में या तो एक्स चेंज हो सकता है एक टाइम पे, एक टाइम पे वाई चेंज हो सकता है, एक टाइम पे जेड चेंज हो सकता है, या एक टाइम पे कोई से दो भी हो सकते हैं, या ये वाले दो भी हो सकते हैं, या फिर ये तीनों भी हो सकते हैं, ठीक है, तीनों साइमल्टेनियसली हो सकते हैं, तीनों साइमल्टेनियसली हो सकते हैं। साइमल्टेनियसली मतलब अगर मैं पॉइंट की बात कर रहा हूँ, केवल मैं पॉइंट पे गया हूं, मैं वेरी नहीं कर रहा हूं, मैं पॉइंट पे गया हूं, है ना। अगर एक पॉइंट था मेरा x, y, z, ठीक है, और या इसको ऐसे मत मारो, इसको मानो 1, 2, 3, ये पॉइंट था, और एक पॉइंट आप एज्यूम करो 2, 3, 4। अगर आप इस पॉइंट से इस पॉइंट तक जाओगे तो एक लाइन नहीं बनेगी? यस सर, बनेगी ना, सारे कोऑर्डिनेट चेंज हो रहे हैं, आपने एक्स भी चेंज करा, वाई भी चेंज करा, जेड भी चेंज करा, सारे कोऑर्डिनेट चेंज हो रहे हैं, लेकिन तब भी वो लाइन बन रही है। क्यों? क्योंकि आप एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट की तरफ जा रहे हो, है ना। अगर आप पॉइंट से पॉइंट की तरफ मूवमेंट करोगे तो आपको ऑटोमेटिकली एक लाइन मिलेगी। इसीलिए हम इन जनरल लाइन के डिफरेंशियल लेंथ का फॉर्मूला क्या करते हैं, इसमें एक्स भी लिखते हैं, वाई भी लिखते हैं, जेड भी लिखते हैं, क्योंकि डी एल कैन बी डी एक्स एक्स कैप, can also be dy a y cap, can also be dz a z cap, or can also be the combination of all three. So simply differential length will be dx a x cap plus dy a y cap plus dz a z cap. याद रहेगा ये formula? Yes sir. formula कुछ नहीं है, आपने, मैंने बताया आपको कि मैं point शुरू कर रहा हूँ 0, 0, 0 से, मैंने dx का increment दिया x में, y में dy का increment दिया, z axis में dz का increment दिया, तो differential length कितनी होगी? आपको अपने कमरे की लेंथ कितनी हो गई, विड्थ कितनी हो गई और ब्रेड कितनी हो गई, ये आइडेंटिफाई करनी है। वो आप मान लो dx dy dz है रेस्पेक्टिवली, है ना, तो आप ऑटोमेटिकली उसकी डिफरेंशियल लेंथ निकाल सकते हो, अलग कहानी, ठीक है ना, क्लियर है या नहीं? यस सर। मैं एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट बताने जा रहा हूँ, ये प्लेन वाला है, ये आप जरा ध्यान से सुनना, ठीक है, अटेंटिवली सुनना, क्योंकि मैं इस डिफरेंशियल लाइन और डिफरेंशियल सरफेस एरिया के ही क्वेश्चन आपको दूंगा एज ए होमवर्क, जो कि आपको अटेंडेंस बताएगा, आपकी अटेंडेंस मार्क करेगा, ठीक है। जो लोग ज्वाइन है वो लोग ध्यान से सुने, क्योंकि आपने अभी 7 लोगों ने मेरे को टेस्ट, वो जो क्वेश्चन दिया था, मैंने 2 दिन से दे रहा हूँ, उसमें आप 6-7 लोग ही देते हो, बाकी 12 बच्चे हैं, तो 12 के 12 मुझे देने चाहिए उसका सोल्यूशन हर दिन, ठीक। तो मैं उसका क्वेश्चन दूंगा आज लाइन और प्लेन के ऊपर, ठीक। अब आप मुझे बताओ, जो एक सरफेस है, फॉर एग्जाम्पल आपने, आप आपके कमरे में एक टेबल है, ठीक है, उस टेबल के ऊपर आपने अपनी एक बुक रख रखी है, एज्यूम करो कि आपके कमरे में एक टेबल है और उस टेबल के ऊपर एक बुक है, उस बुक की, वो काफी मोटी बुक है फॉर एग्जांपल, ठीक है, तो उस बुक का टॉप हो गया ये,
यानी उस कमरे का रूफ, ठीक है, और उस बुक का बॉटम यानी ये बेस यानी ये, है ना, ठीक है। अब आप मुझे बताओ इसके दो सरफेस एरिया हैं जहां पर एक्स और वाई चेंज हो रहा है, एक तो हो गया ये वाला पोर्शन, इसमें भी एक्स और वाई चेंज हो रहा है, एक हो गया ये वाला पोर्शन, इसमें भी एक्स और वाई चेंज हो रहा है, हो रहा है ना, दिख रहा है? यस सर। यहाँ पर मैंने तीन ही क्यों लिए हैं, यहाँ पर मैंने छह क्यों नहीं लिए, ये तीन लिए हैं मैंने, छह लेने चाहिए था ना मुझे कायदे में, तो इसलिए नहीं लिए क्योंकि जो डिफरेंशियल सरफेस एरिया है वो एक वेक्टर होता है और उस वेक्टर में बेसिकली डायरेक्शन छुपी होती है। अगर मैं इस टॉप वाले सरफेस की बात करूंगा तो टॉप वाले के लिए सरफेस एरिया की डायरेक्शन होगी ऊपर की तरफ, ठीक है, और अगर मैं बॉटम वाले की बात करूंगा तो उस बॉटम वाले में सरफेस एरिया की डायरेक्शन कितनी होगी, नीचे की तरफ, ठीक है। इसका मतलब हम क्या लिख सकते हैं, हम लिख सकते हैं ये टॉप और बॉटम वाले का क्या होगा, इसका सरफेस एरिया होगा डी एक्स डी वाई और क्या होगा, और होगा प्लस माइनस ए जेड कैप। बताओ मुझे समझ में आया या नहीं, आप इस सरफेस में एक्स चेंज कर रहे हो, आप इस सरफेस में वाई भी चेंज कर रहे हो, क्या चीज चेंज नहीं कर रहे, ए जेड चेंज नहीं कर रहे, है ना, सरफेस एरिया का वेक्टर कितना हो गया ए जेड क्या, तो ये ए जेड क्या यहाँ पे इसलिए आया क्योंकि ये इस सरफेस का नॉर्मल वेक्टर था, है ना, आपने पढ़ी होगी कभी। तो हम क्या करते हैं, कभी सरफेस निकालते हैं तो सरफेस का नॉर्मल वेक्टर लेते हैं हमेशा, सरफेस का नॉर्मल वेक्टर मतलब सरफेस के ऊपर जो भी नॉर्मल परपेंडिकुलर है, है ना, तो परपेंडिकुलर क्या है, इस सरफेस में एक्स और वाई चेंज हो रहे हैं, परपेंडिकुलर क्या है जो चेंज नहीं हो रहा वो है जेड, है ना, वेक्टर कितना हो गया जेड क्या। अब दो सरफेस है, एक टॉप और एक बॉटम, तो टॉप के लिए प्लस ए जेड, बॉटम के लिए माइनस ए जेड, और उसका प्लस माइनस आइडेंटिफाई करोगे कैसे, अवे फ्रॉम द वॉल्यूम इज द रूल। देखो अगर आप टॉप सरफेस पे हो, आप फ्लोर पे हो, कमरा उसके नीचे है, कमरे के अवे, है ना, कमरे के अवे, अगर आप बोलोगे तो उससे बाहर निकलेगी आवाज, अंदर नहीं आएगी, ठीक है, तो अवे फ्रॉम द नॉर्मल, अवे नॉर्मल, अवे फ्रॉम द सरफेस, अवे फ्रॉम द सरफेस, दैट इज टॉप वाले के लिए होगा ऊपर की तरफ, बॉटम वाले के लिए होगा नीचे की तरफ। सिमिलरली अगर आप इस वाली सरफेस की बात करते हो, राइट साइड वाली वॉल या लेफ्ट साइड वाली वॉल, तो दो है, तो एक ये वाली वॉल मैं मिटा देता हूं, एक ये वाली वॉल, ये है आपकी राइट साइड वाली वॉल और ये आपकी लेफ्ट साइड वाली वॉल, इन दोनों जगह पे क्या चेंज हो रहा है, ये चेंज हो रहा है डी एक्स और डी जेड, हाँ या ना, यस सर। नॉर्मल वेक्टर क्या है, नॉर्मल वेक्टर है ए वाई, क्यों, क्योंकि आप देखो लेफ्ट वाली सरफेस या राइट वाली सरफेस पर क्या चीज चेंज नहीं हो रही, वाई चेंज नहीं हो रहा, वाई ही नॉर्मल होगा, ठीक है ना, तो ए वाई कैप विल बी द नॉर्मल। तो इस सरफेस एरिया, इस सरफेस का सरफेस एरिया कितना होगा, डी एस विल बिकम व्हाट, डी एस विल बिकम डी एक्स डी जेड इनटू प्लस माइनस ए वाई कैप, ठीक है, तो इसको हम बोल सकते हैं ये या तो लेफ्ट वाली सरफेस का होगा या राइट वाली सरफेस का होगा, डीएस लेफ्ट या राइट, है ना, पिछला वाला जो फॉर्मूला था वो था डीएस टॉप और बॉटम, टी और बी, है ना। अब ये और बची फ्रंट और बैक, जरा अच्छा मुझे और बता दो, डीएस विल बी, यहाँ पर क्या चेंज हो रहा है बताओ, यहाँ पर चेंज हो रहा है वाई, यहाँ पर चेंज हो रहा है चेंज नहीं हो रही, वो नहीं हो रही x, यानी नॉर्मल वेक्टर क्या है, प्लस माइनस ए x कैप, और ये सरफेस कौन सी होगी, ये सरफेस होगी या तो फ्रंट या बैक, है ना, आपके कमर के पीछे वाली दीवार या आपके फ्रंट वाली दीवार,
इसका सरफेस एरिया होगा ये, ठीक है। तो हमने आज डिस्कस करा डिफरेंशियल लाइन, डिफरेंशियल सरफेस एरिया डीएस और डिफरेंशियल वॉल्यूम। डिफरेंशियल वॉल्यूम कितना होगा, डिफरेंशियल वॉल्यूम डीवी विल बी इक्वल टू, ये वेक्टर नहीं होता है ये स्केलर होता है, तो डीएक्स इनटू डीवाई इनटू डीजेड दैट विल बी द डिफरेंशियल वॉल्यूम, ठीक है। तो डिफरेंशियल लेंथ हो सकती है डीएक्स प्लस डीवाई प्लस डीजेड, डिफरेंशियल सरफेस एरिया होगा डीएक्स डीवाई या डीवाई डीजेड या डीएक्स डीजेड, ठीक है, और उसके करेस्पॉन्डिंग यूनिट होगा। तो टोटल 6 सरफेस एरिया हो सकते हैं, है ना, और वॉल्यूम क्या होगा डीएक्स डीवाई डीजेड। ये क्लियर है? यस सर। अब जब मैं आपको क्वेश्चन दूंगा आज, उसमें मैं दो पॉइंट दूंगा, एक पॉइंट दूंगा पी और एक पॉइंट दूंगा क्यू, ठीक है। अब आपको इस पॉइंट को अज्यूम करके, इस पॉइंट को अज्यूम करके आपको ये वॉल्यूम बनाना है, और वॉल्यूम में सारे पॉइंट बताने हैं कि ये वाले पॉइंट की कोऑर्डिनेट की वैल्यू क्या होगी, इस वाले पॉइंट की कोऑर्डिनेट की वैल्यू क्या होगी, इसकी क्या होगी, इसकी क्या होगी। टोटल कितने पॉइंट होते हैं, 8 पॉइंट होते हैं, 8 पॉइंट होते हैं, ठीक है, ठीक है ना, 1 2 3 4 5 6 7 8 8 पॉइंट है। तो इन 8 पॉइंट के कोऑर्डिनेट, चावल पावल बनाओगे, ठीक है, 8 कोऑर्डिनेट। उसके बाद डिफरेंशियल लेंथ, डिफरेंशियल लेंथ कितनी होगी, 4 5 6 7 8 9 10 11 और 12 12 डिफरेंशियल लेंथ होंगी। तो 12 डिफरेंशियल लेंथ आप मुझे बताओगे। उसके बाद 6 डिफरेंशियल सरफेस एरिया होंगे, 1 2 3 एक पीछे वाली वॉल 4, एक फ्रंट वाली वॉल 5 और एक बेस वाली वॉल 6, 6 सरफेस होंगी और एक डिफरेंशियल वॉल्यूम होगा। आज का क्वेश्चन थोड़ा लंबा है क्योंकि कल की छुट्टी है, ठीक है, आप मुझे सोल्यूशन दोगे कल तक, ठीक है, मैं व्हाट्सएप ग्रुप में मेंशन कर दूंगा कि आप मुझे कब तक सबमिट कर सकते हो। आप आराम से इसको थोड़ा सा पढ़ो आज, और इसका क्या कहते हैं, सारी 8 पॉइंट, 12 की 12 डिफरेंशियल लेंथ विद वेक्टर, ठीक है, और 6 सरफेस एरिया और एक वॉल्यूम, ये आप मुझे निकाल करके बताओगे, ठीक है, और फिर मैं इसका डिटेल सोल्यूशन आपको वेडनेसडे को भेज दूंगा चेक करने के लिए, ताकि आप इसको, क्लियर है, मंडे को भेज दूंगा, ठीक है। ये सफिशिएंट है, टाइम भी हो गया आपका अगले लेक्चर के लिए, ठीक है, आई एम गोइंग टू स्टॉप द रिकॉर्डिंग।